आज हम लोग जा रहे हैं मरीना बे एरिया में। वहाँ पर हम लोग देखेंगे गार्डन बाय द बे और जो मरीना बे सैंड्स में जो टॉप फ्लोर है ना, उसमें से स्टनिंग व्यू ऑफ सिंगापुर। तो आज मैं आपको गार्डन बाय द बे दिखाऊंगा। तो शिपरक के घर की जो खिड़की है ना पीछे, वहाँ से ऐसा दिखता है। पीछे लेक है। ये लेक क्या है, बेसिकली डैम है, एम्बैंकमेंट बना रखा है पानी स्टोर करने के लिए। और यहाँ से दिखता है नीचे सामने गोल्फ कोर्स है और ये नीचे रोड जा रही है। यूशून एरिया है, जो उसकी एरिया मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था। और अभी हम लोग जा रहे हैं इधर शाइनी के घर। एक हमारे जो कज़न है, उनकी डॉटर रहती है, उनके घर जाएंगे। फिर वहाँ से हम लोग जाएंगे गार्डन बाय द बे। गार्डन बाय द बे का वीडियो मैं आपको पूरा दिखाऊंगा आज। उसमें फुल वीडियो जो है, ये देखिए बहुत अच्छी रास्ता बनी है यहाँ पे, एकदम साफ़ सुथरी चकाचक। पहले भी हम लोग जो 2009 में आए थे, तो हमारा जो मेन हम लोग जो इम्प्रेस होते थे वो यही देख के इम्प्रेस होते थे कि क्या वाक़या बढ़िया एकदम रोड्स वगैरह बनी है। और मज़ा आता था। टैक्सीज जा रहे हैं तो नॉर्मली तो यहाँ से यहाँ पर बस और MRT से जाना कन्वीनियंट भी रहता है और सस्ता भी पड़ता है। टैक्सी भी कोई खास महंगी नहीं है, ठीक है। वो तो मतलब स्टेट ऑफ माइंड है, आप उसको कम समझो या ज़्यादा समझो या जो भी समझो, लेकिन कन्वीनियंट तो कार से तो कन्वीनियंट होता ही है। तो USA वगैरह जाते थे, वहाँ पे कार थी। यहाँ पे कार का थोड़ा इश्यूज़ हैं। आपको कार लेने के लिए करीब 60 लाख रुपए, 60 लाख कितने, हाँ अराउंड इतने ही पैसे देने पड़ेंगे। $10,000 देने पड़ेंगे। उसके लिए फिर आपको 10 साल का परमिट मिलेगा कार यूज़ करने के लिए। ये एक बीच में टनल थी, टनल दिख रही है अच्छी। मेरे को टनल में ज़्यादा वीडियो खींचने का ज़्यादा शौक़ है, पूरी टनल निकलने का। खैर जो भी हम लोग इधर क्या बोलते हैं, सिंगापुर आए थे 3 दिन के लिए। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि यहाँ पर ये F1 जो ग्रांड प्री है वो इनका नाइट सर्किट है, नाइट में रेस होती है। तो हम लोग दिन भर घूमते थे और नाइट में अपना रेस देखते थे। ये अभी हम टनल से बाहर आ गए और एज यूजुअल ट्रॉपिकल कंट्री, बहुत हॉट एंड ह्यूमिड। स्काई ज़्यादातर क्लियर रहती थी, लेकिन दिन में बारिश हो जाती थी यहाँ पर। तो ये ऑटोमेटिक ERP सिस्टम से ही बहुत सालों से यहाँ पे सबसे पहले सिंगापुर में इंट्रोड्यूस हुए थे। बहुत अच्छे लोग। अब तो सब जगह हमारे फास्टैग वगैरह हो गए। तो समझ लीजिए कि 15-20 साल पहले से लगे हैं यहाँ पे फास्टैग जैसे। और पूरे टाउन में, टाउन कंट्री है पूरी। टाउन में बड़ी अच्छी हरियाली वगैरह रहती है, तो देखने कैसे घूमने में अच्छा लगता है। देखिए सुंदर जगह है बहुत, दोनों तरफ फ्लावर्स हैं डिवाइडर पे, और ओवरऑल अच्छी जगह है, मस्त। मतलब जिसको अगर पहली बार फॉरेन कंट्री आना है तो या तो दुबई चला जाए या सिंगापुर आ जाए। हांगकांग थोड़ा दूर पड़ता है तो उसका किराया ज़्यादा हो जाता है। ये तो उसका क्या बोलते हैं, सिंगापुर का तो उतना ही था जितना यहाँ अपना डोमेस्टिक में ही। आप कई बार रश पीक टाइम में आपको देना पड़ जाता है। सिंगापुर आना ठीक सस्ता है, होटल तो यहाँ सस्ते हैं अगर आप पीक टाइम में नहीं आते हैं। ये जब ये हम जिनके घर में आए थे, उनके घर की बालकनी से 25th फ्लोर था, तो वहाँ से देखिए कैसा दिखता है कि एक साइड में इस तरफ ना ये दिखता है मलेशिया, और ये राइट साइड में ये देखिए इस तरफ ये ना इंडोनेशिया, इधर इंडोनेशिया दिखता है। तो बेसिकली सिंगापुर मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में ही है। तो कुछ ऐसी लोकेशन है जहाँ से आपको दोनों कंट्रीज़ नज़र आ जाती हैं। अच्छा है, गुड एक्सपीरियंस, यूनिक, अच्छा लग रहा था। यहाँ मौसम बहुत अच्छा था। ये उनका स्टेशन है, ये सिगलैप इनके घर के नीचे, वो सामने उनका उस बिल्डिंग में सिगलैप इस बिल्डिंग के पीछे उनकी बिल्डिंग है, जैसे दिखेगी नहीं।
उस बिल्डिंग से लेके यहाँ तक ना पूरा कवर्ड था ये स्टेशन तक आने के लिए ना, तो ये है। और ऐसा है स्टेशन। मैडम है खड़ी सामने, सुंदर साफ सुथरी जगह। ये विक्टोरिया स्कूल है एक ना, विक्टोरिया स्कूल फाउंडेड 1876। ये बीच में बैक वाटर नाला है, वो जब हाई टाइड आएगी तो शायद उसमें पानी भर जाता होगा। बाकी एज यूजुअल सिंगापुर के अंदर साफ़ सुथरा सुंदर मस्त है, वैसे ही है बढ़िया। शिप्रा कभी मेरे लिए सुपारी लेने गया, लौट के आएगा तब उसी का वेट कर रहे और डायरेक्ट हम जाएंगे यहाँ से गार्डन्स बाय द बे। ये है ना तीसरा नंबर, चौथा नंबर। ये हम लोग गार्डन बाय द बे स्टेशन पे पहुँच गए। स्टेशन है यहाँ पे। बाहर निकल के है गार्डन बाय द बे, बाय द बे बढ़िया स्टेशन पे भी। ये आ गए हम लोग गार्डन बाय द बे साउथ। यहाँ सिंगापुर में हर एक जो टूरिस्ट अट्रैक्शन होता है उसकी एक इन्होंने एक MRT स्टेशन भी बना रखा है। तो ये जैसे गार्डन बाय द बे स्टेशन था, तो यहाँ से बाहर निकलेंगे, थोड़ा सा वॉक करके जाएंगे, लेकिन सामने लिखा हुआ दिख रहा है गार्डन बाय द बे। गार्डन बाय थोड़ा सा बाहर निकल के जाएंगे तो फिर वॉक करके आपको जो मेन अट्रैक्शन है वहाँ पे आने को मिल जाता है, पहुँचने को। ये यहाँ का मैप है, मैप दिखाता हूँ, देखिए। खूब गर्मी हो रही है, मैडम को बहुत गर्मी लग रही है। मैडम ने छाते ले लिए, शिप्रा ने भी अपना छाता ले लिया, दोनों ने ऊपर रख रहा रिस्पेक्टिव छाते ले लिए। और यार मेरे को बगैर तो छाते की ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अच्छा बना रखा है पूरा बड़ा कॉम्प्लेक्स। हाँ लड़कियों पेड़ को कैसे बांध रखा है कि पेड़ हवा में ना गिर जाए। हाँ पेड़ को देख कैसे किया हुआ, देख पेड़ को ना पहले हम लोग तोड़ के लाते थे, तोड़ के लाते थे, ये लो चिपका देते थे वहाँ पे थे ना रात में। वहाँ से ये गेट्स दूर छोटे से दिख रहे थे, यहाँ से कितने बड़े दिख रहे हैं ऐसे ये वाले गेट्स। ये बिल्डिंग, ये मरीना बे सैंड्स सामने होटल। भी उसके व्यूअर्स गैलरी में जाएंगे टॉप डेक पे। ये आ गया गार्डन बाय द बे, इसमें चलते हैं। ये गार्डन बाय द बे प्लेस हम अंदर जाते हैं, थोड़ा पानी वानी पी लेते हैं, रिफ्रेशमेंट्स। गर्मी बहुत हो रही है यहाँ, ज़बरदस्त ह्यूमिडिटी है यहाँ, मतलब सॉलिड। हमें पूरा दिन रात में 8 बजे रेस है, 8 बजे तक टाइम पास करना है, तो घूम फिर के ऐसे धूप में। लेकिन आज हमने ट्राई किया कि फालतू नहीं पैदल चलेंगे, क्योंकि रात को 12 बजे तो इतनी हालत हुई इतनी बुरी कि हिलने की भी नौबत नहीं आ पाती है। ये मुर्गे शुर्गे बिक रहे हैं और ये सब कोल्ड ड्रिंक वगैरह, कोकोनट, खाने पीने का उत्तम प्रबंध है। मैं तो सोच रहा हूँ एनर्जी ड्रिंक ले लूँ। ये एनर्जी ड्रिंक ले लो मेरे लिए, ये 100 क्या है, 100 प्लस ले लो मेरे लिए। हाँ ये प्रो भी है कुछ, प्रो क्या ये प्रोटीन, इसमें से निकाल पाऊँगा। ये इधर है स्टाफ, ये इधर है डोम, ये क्लाउड डोम बनाया ना, क्लाउड डोम गार्डन बाय द बे में। इसमें ऊपर चल के जाना रहता है ना, इसमें ऊपर चल के जाना रहेगा ना शिप्रा। मैडम का तो बैंड बजेगा। ढलान है, फिर जाते ही आते नहीं है, लिफ्ट से आते हैं। बाकी देखते भाई, मैं पहली बार आया हूँ। ये चिल्ड्रन गार्डन कैफे है, यहाँ पे चिल्ड्रन गार्डन उसका कैफे है, इसकी एंट्रेंस उधर से थी। इतना सुंदर लग रहा है ना, ये बढ़िया लग रहा है ना। हमें तो इसका पूरा फुल, ये पीछे मरीना बे सैंड्स होटल, बे सैंड्स होता है ना हमारे, उसको बोलते बसंत होटल। हाँ शिवराज, बे सैंड्स को बसंट्स। गार्डन बाय द बे है तो मैप। ये
वहाँ पर ना छोटे छोटे स्कल्पचर्स बना रखे थे बहुत सुंदर, मतलब थीम सेट करने के लिए। और चढ़ाई थी, इसमें चढ़ाई थी, तो अभी थोड़ा ये तो प्रॉब्लम थी वहाँ पे गर्मी में चलने के लिए ना, काफ़ी प्रॉब्लम थी। चिल्ड्रन गार्डन फॉरेस्ट ऑर्गेनाइजेशन, मैडम तो उधर नहा ले। ऑटोस क्रॉसिंग हम लोग इसमें जाना है बात। हाँ इधर से रास्ता नहीं है, बाहर से नहीं है। जा रहा है रास्ता। मैडम को गर्मी का मेरा टेंशन हो रहा है। मैडम आज कसम खा गई थी कि फालतू नहीं चलेगी, लेकिन फिर भी चलना तो पड़ेगा यहाँ। हाँ ये क्लाउड फॉरेस्ट की एंट्रेंस ये है। टिकट मिल रहा है हम लोग को, टिकट हमने पहले से ले लिया ऑनलाइन। ये रास्ता है। लिफ्ट से आ जाओ। हाँ आ जाओ, चलो लिफ्ट से चलते हैं। लिफ्ट है सामने। एंट्रेंस टू क्लाउड फॉरेस्ट। यहाँ पे 3 टिकट लेने पड़ते हैं, क्लाउड फॉरेस्ट और कुछ फ्लावर का समथिंग है, और ये तीसरा ही गार्डन बाय द बे का। तो अभी हमने तीनों टिकट लिए थे, अभी पहला ये देखने जा रहे हैं गार्डन बाय द बे। इसमें नीचे उतर के लिफ्ट से भी जा सकते हैं, आराम से, गिरता भी नीचे। मैडम जा रही है, मैडम इधर है। बहुत बढ़िया, अंदर तो अच्छा लगेगा। वाह वाह वाह, कहाँ आ गए। ठंडा ठंडा लगेगा। इतना ऊपर चढ़ाया है इन्होंने गलत जगह से ले गए। इधर से भी आ सकते थे ना। आपको बोल रहा था इधर से चलो। ना तो कुछ फ़ायदा नहीं हुआ जाके। क्या हवा लगी है, वाह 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 वाह, क्या मज़ा आया ना। बना रखा है। हाँ क्या बंद कर रखेंगे क्या। ये उन्होंने वही कंडीशन मेंटेन की है जो वहाँ पे हैं, जो है जहाँ पे एक्चुअली के पौधे हैं। मिस्ट होता है इसमें पूरा। अभी 15 मिनट पहले हुआ है। अगर वो फालतू की वो ड्रिंक एनर्जी हाँ ड्रिंक नहीं पी होती तो हमने मिस में ज़्यादा याद या मिस्ट के सेशन होते थे, वो हमारा मिस हो गया। अभी हाफ एन आवर कर सकते हैं, 1 घंटे बाद मिस करती है। बेसिकली ट्रॉपिकल फॉरेस्ट का एनवायरनमेंट यहाँ पे इन लोगों ने क्रिएट किया हुआ था। तो जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में जो पौधे निकलते हैं, पेड़ वगैरह निकलते हैं, वही यहाँ पे लगा रखे हैं, देखते हैं। एक आर्टिफिशियल उन्होंने ये बना रखा है, क्या बोलते हैं, वाटरफॉल। बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अंदर एकदम एयर कंडीशन था, यहाँ पे एकदम बिल्कुल सारी थकान मिट गई थी। बहुत ऊंचा सा वाटरफॉल है ये, लेकिन अभी देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। मैडम सिंगापुर में कुछ ना कुछ तो बनाते रहते हैं हमेशा, कुछ ना कुछ। मैडम भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा, तेरे मतलब की चीज़ आ गई। वाह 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 वाह, मत करो पैसा वसूल। मैडम इस सिंगापुर वालों के लिए बनाए थे। हाँ। गर्मी में मरते रहते हैं। हैं? हाँ आजा। यहाँ पे ये ना रैंप बनाया हुआ था जिसमें चल के जाना था आपको एक, और साइड में ना दोनों तरफ बहुत सुंदर प्लांट्स और फ्लावर्स लगे हुए थे। वाह, मैडम की मधुमालती है, देखो ये देखते रहे मधुमालती मैडम। ऑर्किड लिखा है, सबका नाम लिखा है। ये पूरे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है ना, पूरा यहाँ बसाया हुआ है, शायद सबकी लेबलिंग की हुई है। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ तो भी नाम लिखा है, ऑस्ट्रेलिया का अच्छा है, बनिया बनाया। ये है वो ऑर्किड जो बोल रहे थे ना, सालों में आता है। हाँ गार्डन्स बाय द बे, फिएस्टा ऑर्किड। नहीं जाओ पापा। ऑर्किड हेवन। ओह वाह कितना सुंदर। वाह ये मैडम नील फूल, ये कितना, ये लो
वाह, इस पार्ट में ना पूरे ऑर्किड्स लगाए हुए थे और उसको थोड़ा सा बहुत डेकोरेट कर रखा था। कुछ पिकनी विलेज था, इसकी वहाँ की कॉटेज वैसे बना रखी थी। बहुत सुंदर लग रहा था, बहुत ही बढ़िया लग, तो एनवायरनमेंट बहुत अच्छा था, बहुत ही मज़ा आ रहा था। एयर कंडीशन था, सुंदर। इधर लिखा है, इधर लिखा है। हाँ, जितने भी टूरिस्ट थे सबके लिए एकदम बढ़िया फ़ोटो अपॉर्चुनिटी थी। सबको ना बहुत ही सुंदर फ्लोरल ये ऑर्किड्स का गार्डन बना रखा था। वैसे यहाँ पे सेपरेट भी एक ऑर्किड नेशनल पार्क है सिंगापुर में, लेकिन ये अरेंजमेंट ज़्यादा अच्छा है। इसमें गर्मी में रखने का भी प्रोग्राम नहीं है। बहुत अच्छा सुंदर है। सुंदर एकदम मस्त। हाँ, और क्या पे मंकी चिड़िया बनाई, बहुत सुंदर चीन। वाह, ये कैसे बनाई इतनी सुंदर। क्या फ़ोटो खींचे, सब कुछ इतना सुंदर है कि क्या बताएं। मेरे तो अभी वीडियो बनाने का मन भी नहीं कर रहा है कि क्या क्या छूट जाएगा, इसलिए तो कुछ भी मत बनाओ, आपने अभी देख लो। बहुत सुंदर। पूरा ऊपर जाना है, तो लिफ्ट है, लिफ्ट से ऊपर जा सकते हैं। पूरा एकदम मस्त ऊपर से दिखेगा लिफ्ट। चलो उधर से हम लॉस्ट वर्ड जाएंगे। पीछे मरीना बे सैंड्स दिख रहा है, वहाँ तक जाएगी कौन? जैसे लीजिए उधर से, बैठ जा उस पर। एक बैठा, एक ड्राइंग बना रहा है बंदा, फ्लावर की ना एक ड्राइंग बना रहा है, ड्राइंग। जा ओह, बहुत बढ़िया है। ये आगे से लॉस्ट वर्ड के लिए लिफ्ट है, अभी वहाँ जा रहे हैं, वहाँ से ऊपर से देखेंगे। बहुत अच्छा बना रखा, मैडम उधर चली गई। चल आ जा। मैडम को बहुत मज़ा आ रहा है, ठंडक ठंडक ले रही है ना। चलो स्टॉल के पीछे आ गए हम लोग स्टॉल के पीछे आ गए। ये लॉस्ट वर्ल्ड में आ गए, लॉस्ट वर्ल्ड में आएंगे। पॉसिबल वाटर, ये तो झरना है। पॉसिबल वाटर, ये वही वो था ना जो झरना हम लोग जिसके पीछे थे, वो है। हेलो, नीचे से आए, पहले लग रहा था चढ़ाना पड़े तो कल्याण हो जाता, लेकिन लिफ्ट लगी है, बढ़िया। इधर देख, लेफ्ट में इधर आगे चल। ये लॉस्ट वर्ड था जो लिफ्ट से आके ना दोनों तरफ गार्डन था, बहुत ही सुंदर, बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स लगे थे। तो ये बेसिकली जो वो था, क्या बोलते हैं, फाउंटेन उसके पीछे की साइड का है, अंदर की साइड का जो स्ट्रक्चर दिख रहा था ना पूरा। अब यहाँ से आप पूरा रैम्प बनाया डाउन, मतलब डाउनवर्ड रैम्प, जिसमें धीरे धीरे चल चल के नीचे तक उतर के जाना है। वो वीनस फ्लाइट था, है ना भाई, वीनस फ्लाइट होता है, वो नहीं जाता क्यों नहीं? हाँ, वो वीनस फ्लाइट जाइए। मैडम भी तो गई। मरीना बे सेंटर को दिखता है। ये कुछ दिनों में इस पेड़ उगा रहे हैं लोग ना, हाँ नहीं गिरेगा एक बार में, फिर एकदम एक दिन आगे जैसे सारे पेड़ खिल जाएंगे, पेड़ बन जाएंगे पूरे। हम लोग नीचे से आए हैं लिफ्ट से, वो नीचे से वहाँ से अभी वॉक करके जाएंगे पूरा ढलान उतर के।
अभी हम लोग नीचे उतर के जा रहे हैं डाउनवर्ड्स। तो ये अच्छा है अरेंजमेंट की, कम से कम थकान नहीं होती है और बहुत ठंडा भी बहुत था। और देखिए इधर सामने से लोग जा रहे हैं, उधर से पूरा घूम के जाना है। स्पायरल है और दोनों तरफ बहुत खूबसूरत प्लांट्स एंड फ्लावर्स लगे हुए हैं। पता नहीं कैसे बनाए हैं, कैसे मेंटेन किए हैं, बहुत मेहनत की है क्योंकि ये तो बहुत फ्रेजाइल फ्लावर्स होते हैं। ज़रा सा भी कुछ एनवायरनमेंट में ऊपर नीचे हुआ तो ये ख़राब हो जाएंगे। आने दे शिपरक को आने दे। ये पूरा पोर्ट एरिया है, बड़े बड़े टैंकर्स खड़े हैं। मरीना बे पूरा। ये फिर हम ऐसे नीचे उतर रहे हैं डाउनवर्ड्स और शिपरक तो अपना ढूंढ रहे कौन से एंगल से बढ़िया फ़ोटोग्राफ की जा सके। एंड हमने सोचा था इसमें से कुछ फ़ोटोग्राफ्स बाद में प्रिंट करा के ना पेंटिंग उसमें फ्रेम करा के घर में डेकोरेट कर सकते। बहुत सुंदर फ्लावर्स थे और मतलब ये कैमरा इतना जस्टिस नहीं कर सकता इतना। ये पूरा इधर पीछे बे एरिया है, देखिए शिपरक पूरा अपना उसके पास जो कैमरा है उससे फ़ोटो खींच रहा है। ये भी हम एकदम टॉप पे आ गए, टॉप ऑफ द लॉस्ट वर्ल्ड, आपने देखा होगा लिखा हुआ। और ये नीचे जा रहे हैं अभी, यहाँ से फिर और भी अट्रैक्शन से नीचे लिफ्ट में जाके वो आपको मैं दिखाता हूँ। तो फ्लावर्स तो हर जगह ही थे। बीच में ट्यूबलाइट लगा रखी है बस। हाँ वाटरफॉल भी लेकिन सही। वाह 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 वाटरफॉल भी है। बाहर से अरे बाहर से और अच्छा दिखेगा मैडम। ये वहाँ पे इनको बड़ा ऑब्सेशन है डिजिटल पिक्चर्स का, सिंगापुर में लगता है। तो हर जगह इन्होंने ऐसे कुछ क्रिएट किया हुआ था आर्टिफिशियल, फैंटास्टिक जो होता है ना, फैंटेसी जैसा। स्क्रीन टच करो तो कुछ फ्लावर नीचे था, नीचे आप पैर प्रेस करोगे ना तो फ्लावर निकल आता। पैर बने ना तो खड़े हो जाते भाई। शिपरक ये देखो, ये देखो ये शिपरक, ये देखो शिपरक, ये देखो क्या मजा। तो यहाँ पे खड़ी ऐसे, तो मैडम ऐसे इस पर टच करो, पीछे इस पर टच कर, पीठ टच कर, पीठ करो, जैसे पीठ टच कर, पीछे जा, देख। हाँ अभी पीठ टच कर, पीठ टच कर, हाथ टच कर। हाँ वीडियो क्यों बनाना है? एक बार हाथ टच कर, नहीं इधर देखिए, इधर पीठ टच कर, फोटो कैसे आएगी? हाँ ये भी कर रहा है ना। हाँ अभी शुरू फिर से। हाँ ये अच्छा दिख रहा है। फिर से नीचे कर, नीचे हिप्स के पास। ये निकला देखिए। ओह क्या वीडियो आया है, रिकॉर्ड भी हो रहा है। हाँ जब लाइट जले तो रिकॉर्ड हो रहा है। ये ले लो। हाँ चलो ये इसमें रुक जा। पैर बनो, आएगा पैर बनेंगे ना दबाया और एनिमेशन चल रहा है। हाँ अभी आया। तो जा आओ जल्दी चाहिए, जा ना। चलिए तुझे मैं करता हूँ हाँ। तुम शिवरक तुम आगे करो, चलो खड़ो, पीछे रहो मेरे। हाँ चलो मैं हट जाऊँगा। चलो वाह, दूर तो देख, मंकी ऑर्किड है, मंकी ऑर्किड। एक बार चलो, फिर से चल।
या रेड एंजल ट्रम्पेट, सारे फ्लावर्स आ रहे हैं। क्या है ये वाला है ब्लू या टैंक ब्रोमेलियड। इसे एक मोर वाला भी आता है, बढ़िया। इस पैर पे टैप करने से तो बन जाता है, ये फ्लावर आ जाता है रेड एंजल। दिन भर यही करते रहो। चलो आ जाओ, आगे भी जाना है। ये ट्री टॉप वॉक, पीछे ट्री है, बहुत लंबा है शिप रखिए। नीचे तो जाएंगे ना, फ्लैट चल रहा है। ये वॉक ऑन द ट्री टॉप था एक अट्रैक्शन, कुछ नहीं ऐसे ग्राम बना रखा था बालकनी जैसे, उसमें आप चल के जाओ तो ऐसे लगेगा जैसे पेड़ की टॉप पे चल रहा है। क्यों था ना, वो तो ट्री टॉप वॉक था भाई। ट्री टॉप वॉक था, वे आउट कभी जहाँ से निकलते वापस। हाँ हाँ, ऐसी गैलरी है इंटरेक्टिव में। आ जा, क्लाउड फॉरेस्ट थिएटर, सीक्रेट गार्डन, वे आउट इधर से। अच्छा वॉक 10 मिनट का तो इधर क्या है? हाँ देखते हैं थोड़ी देर। ये यहाँ पे एक थिएटर था, उसमें जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उसका इफेक्ट दिखा रहे थे कि अगर 0.5 करके जो टेम्परेचर बढ़ता रहा तो आप फाइनली आखिरी में क्या होगा। स्ट्रीट गार्डन ये एक स्ट्रीट गार्डन उन्होंने बना रखा था बहुत सुंदर। इसमें भी ना कि मिनिएचर ऑर्किड्स थे, उसके लिए मैग्नीफाइंग ग्लास लगा रखे थे। अभी देखना, आगे दिखाता हूँ मैं आपको इसी वीडियो में, अभी इसी देखिएगा आपको। तो मिनिएचर ऑर्किड्स में ऊपर मैग्नीफाई करके बहुत ही सुंदर, बहुत ही खूबसूरत बना हुआ था। अच्छा लग रहा था। मतलब बेसिकली अब ये बाहर जाने का रास्ता है, इसमें सब यहाँ से बाहर निकलना है। तो सुंदर बना रखा, बढ़िया। बिना छू के भी देख सकते हैं, उस बारे में ही देखते हैं। ये देखिए मैग्नीफाइंग ग्लासेस लगा रखे हैं सब जगह दिखाने के लिए, बहुत ही छोटे जो हैं उनके लिए। चलो टाइम नहीं है, मैडम आ जाओ। सिंह द्वार बना दिया, सिंह। चलो बाहर चला जाए, यहाँ पे रखना ही पड़ेगा। ये बहुत कमज़ोर वाले हैं ना। देखिए मिस चालू हो गया पापा। जो बहुत ही फाइन वाले जो फ्लावर्स थे उनके लिए शायद उन्होंने ब्रीफली मिस चालू किया था, तो वो थोड़ा सा अच्छा दिख रहा था देखने में। इधर भी तो इधर आ रहा है। ये अभी हम लास्ट में एंड में आ गए इसके, और से बाहर निकलना है। बहुत ही सुंदर था, मतलब एक मस्ट विजिट टूरिस्ट अट्रैक्शन है सिंगापुर में, कह सकते हैं। मरीना बे सैंड्स के व्यूअर्स गैलरी में जा रहे हैं। दिन के टाइम शाम का टिकट मिलता है, शाम को वैसे भी रेस है, पॉसिबल नहीं था। देखो यहाँ से कैसा व्यू है, क्लाउड फॉरेस्ट था। ये हमने यहाँ से क्लाउड फॉरेस्ट का टिकट भी ले रखा था, और
फ्लावर गार्डन कुछ तो भी था, लेकिन वो बाद में हम लोग देख नहीं पाए क्योंकि हमारी रेस मिस हो जाती शाम में। क्योंकि अभी हम लोग इसमें जा रहे थे, ये अपना मरीना बे सैंड्स के व्यूवर्स गैलरी में, जो मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा। बहुत सुंदर था, बहुत बढ़िया। वहाँ से टॉप पे मैडम तो चलने को लिए तैयार नहीं थी, बोले तो मैडम बोली तो मैं वापस नहीं आऊँगी, तो अब लगता है कि वो एक टिकट पे चला जाएगा।